शिद्दत, प्यार, मोहब्बत, इस बाइक की जो हालत हुई है ना, उसका जो मेन रीजन है ना, बाइक की कंडीशन अभी फिलहाल ऐसा नहीं लेता उन चीज़ों का, कहीं को मिलता मुझे। देखो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल गहलोत ब्रदर्स एंटरटेनमेंट। दिस इज अनुराग गहलोत और आप देख रहे हैं गहलोत ब्रदर्स एंटरटेनमेंट। तो अभी हमारे दिन की शुरुआत हो रही है ओखला से। तो क्या नाचो मैं? क्योंकि अभी हम जा रहे हैं ओखला फाइनली। इतने दिनों से हम सोच रहे थे कि ओखला जाएंगे। हाँ, साल ही मान लो, लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा था। टाइम अब मिलता ही नहीं है, पता नहीं कहाँ है। कुछ ना कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे आते थे लाइफ में कि ये मेरा काम, जो कि बहुत ही दिल की शिद्दत, प्यार, मोहब्बत, जितने भी लवली वर्ड्स है ना, आप वो यूज कर लो। हम ये अपने मतलब इतनी दिल्ली ख्वाहिश थी, जो कि आप टाइटल देख करके समझ गए होंगे अब तक। और एक दो ख्वाहिशें हो रहे हैं, वो भी बहुत टाइम से अटके पड़ी हैं। मतलब अभी हो जाएगी, जैसे ये आज हो गई है, लेकिन वही है, बस टाइम ही नहीं निकल पा रहा है। कुछ ना कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस ऐसे आते थे लाइफ के अंदर, हाँ। कि मतलब मैं इसके लिए कुछ कर ही नहीं पा रहा था। टाइम नहीं है अपने पास। तो फाइनली जो है, लेकिन भाई ने मुझे जो है 2 महीने से, फिर भी अभी भी जो हमारा आज का प्लान बना है ना, ये भी 2 महीने से डिले हो रहा था। बोलने दे, तकलीफ हुआ है बेचारे को। बोल। वो ये टाइम है, हर चीज का एक टाइम होता है, बोलते हैं ना, हर चीज का एक टाइम होता है। तो आज शायद इसका टाइम, आज बाइक का ये वाली टाइम मील दिखाओ भाई, ये दिल्ली की सबसे पुरानी मील है। आई थिंक अबैंडन है अब तो ये। हाँ, अब तो बैन है ना, तो चल बैन नहीं है, अबैंडन है। हमको नहीं पता। हमको कुछ नहीं पता। आज जो है हमारी दौड़ सीधा ओखला तक है। कैसे तैसे करके जो है हमें लकीली मतलब एक मैकेनिक मिल गया है, तो आज उस मैकेनिक के पास जा रहे हैं। वाओ, अच्छा, क्या देख लकी, मतलब क्या कोइंसिडेंस बना है। इस बाइक की जो हालत हुई है ना, उसका जो मेन रीजन है ना, वो हम उस जगह पर भी आ गए एक्चुअली। अच्छा बात नहीं है। एक्चुअली अच्छा। क्या है, अभी थोड़ा सा रोड एक बार दिखाओ, सामने दिखा ना। हम इस वक्त हैं ITO फ्लाईओवर की तरफ, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ एग्जैक्ट, मैं ना ITO फ्लाईओवर पे ही जा रहा था, ओखला ही जा रहा था मैं। तो ओखला में इसका जो है सर्विस सेंटर था जब हमने बाइक खरीदी थी, ठीक है। तो बाइक की सेकंड सर्विस थी, मैं इस ITO फ्लाईओवर से जा रहा था। और सेकंड सर्विस जाते के टाइम पे ना, मैं एक्चुअली इस फ्लाईओवर पे आके थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया कि मुझे इस फ्लाईओवर से लेफ्ट लेना है या स्ट्रेट जाना है। अच्छा। तो मैं ना हल्का बिल्कुल कॉर्नर में चल रहा था, स्लो होकर के, थोड़ा सा रास्ता ध्यान करते हुए चले, ठीक है। अचानक से इतनी लंबी कील मेरे टायर में घुसती है पीछे से, और टायर ने अपना पूरा जो उसका लिक्विड वगैरह था, अच्छा बाय द वे इसके अंदर लिक्विड भी था जो सेल्फ हीलिंग करता था पंचर को, लेकिन वो कील इतनी लंबी थी और इतनी मोटी थी। एक्चुअली मुझे लग रहा है उस वक्त वो खड़ी मेरे टायर के लिए थी कि ये वाला टायर आएगा तो मैं इसमें घुस जाऊंगी। ये क्या बात करता है यार। तो वो उस टायर के अंदर घुसी, और तब से ही जो है ना उसको कोई पंचर रोक पाया। अब वो पंचर खड़ी रही तो बैटरी डाउन हुई तो उस पे रस्ट लगा तो मेरा मन नहीं करा। मतलब सर्कमस्टेंसेस इस तरीके से बने थे इसके। Once more! हम बाइक लेके कैसे जा रहे हैं, सबसे पहली बात अब मैं दिखाऊंगा कि बाइक कैसे लेके जा रही है। जब चढ़ाई बाइक, तब तो क्योंकि चढ़ाने में ही ध्यान था, सोच रहे थे कि कैसे चढ़ाएंगे। चढ़ा दी फाइनली। जब उतरेगी कैसे, वो मैं दिखाता हूँ कैसे चढ़ाई थी हमने, आप अंदाजा लगा सकोगे। अच्छा, सबके लिए आप लेकर के किस पे जा रहे हैं? हम लेकर के जा रहे हैं वो जो छोटा हाथी नहीं होता ना, छोटा हाथी होता है ना, जो सब इसको विक्रम बोलते हैं, उसे वो सबके लिए विक्रम है, और हमारा रोहित है वो। रोहित किस लिए है? इसलिए क्योंकि भाई जब वो विक्रम हो सकता है तो रोहित भी तो रख सकते हैं उसका नाम। कौन है, क्यों है? एक्चुअली उसके पीछे रोहित लिखा है। रोहित पीछे लिखा है, सड़ा चौक मारा है। तो चलो जी, पहुंच के दिखाते हैं आपको कैसे कि अपने बाइक चढ़ाई कैसे उतारेंगे। वैसे बाय द वे अकेले आगे से उठाती है बाइक।
नहीं, मैं नहीं मानता। हाँ अपनी तारीफ तो जरूर करेगा। चलो भाई कर रहा है काम तो तारीफ बनती है। मैं लिटरली जो है अकेले बंदे ने विक्रम के ऊपर चढ़ा हूँ, बाइक ऐसे रस्सी से पकड़ी है, टायर में टकराई है और ऐसे करके ऊपर खींच ली। झूठ बोल रहा है। अरे डराया जिम कर रहे हैं। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. भाई ध्यान से निकालना, ठीक है? From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your side. आगे से ना रुको रुको, रस्सा बांधो, रस्ते से सही हो जाती। अच्छा लो, अच्छा छोड़ दो भाई। घूर के देख रहे भैया, घूर के देख रहा मेरे को कौन। चलो जी है साहिब जी हमारे। अब ये कौन है बे? इनके थ्रू मेरे को यूट्यूब पे इनका नंबर मिला, मैं यहाँ पर आया, बड़ी मुश्किल से आए हैं यहाँ तक भैया जी। दूर तो है। बहुत ढूंढा, 2 साल लगे तो मैं ढूंढने में हमें। अच्छा, ये ओखला इंडस्ट्रियल एरिया में जो इनका शोरूम था ना, इसका बंद होने के बाद में मैं इतना परेशान हुआ हूँ, आप पूछो। सारे चले गए। चल भाई, हाँ। नक्की करो पहले। चलो इसको नक्की करते हैं पहले। चले गए। मेरे पास तो इतना गाड़ी खोल दी है। ये जो क्या? भी लगवा रहे थे ना फालतू सामान, हाँ ये मत लगवाया करो, दिक्कत आ जाता है इन गाड़ियों में। तो ये क्या है? ये अलग से बाजार लगा रखे और है ना ये? लॉक, सेंटर लॉक है ये। सेंट्रल लॉक, ये सब निकलवा देना, ये से तो ये खराब हो जाता है ये ECM। अच्छा, बाइक की कंडीशन अभी फिलहाल आपको जायज खर्चा बताऊंगा, ये नहीं कि हवा में खर्चा आ गया, 40,000 खर्चा आ गया। जो जायज खर्चा होगा आपको, देखो जो जायज खर्चा आएगा, जैसे मैं चेक करूँगा, लॉक लगाऊंगा पहले, बैटरी चार्ज करूँगा, स्टार्ट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। हेड बॉल का काम होगा आपका, किसका? हेड बॉल का काम, और ये फ्यूल पंप जाम हो जाते हैं, इनमें सही हो जाएगा भाई, पूरी सर्विस हो जाएगी आपकी, बाइक सर्विस, एयर फिल्टर, इंजन ऑयल चेंज, डिस्क पैड, ब्रेक वगैरह। अच्छा, वो कंपनी वाले ये बोलते थे कि इतने टाइम तक रेडिएटर भी मतलब क्लीन रहना सारा चाहिए। क्लीन कर देंगे, सारा क्लीन कर देंगे। रेडिएटर भी। अच्छा, दूसरी सिटी से भी आपके पास आती है बाइक? सिटी, लखनऊ वगैरह सब जगह से आता है। एक और बिहार से आ रही है, मैं उसको मना कर रहा हूँ, वहाँ मिस्त्री पे ले जाओ, अच्छा, मैं यहीं से बता दूंगा सारी कॉल पे। ऐसा नहीं लेता हूँ चीज़ों का, थैंक यू मिलता है मुझे। देखो ये अब थैंक यू, देखो भैया कह रहे थैंक यू मिलता है। ये सब चीज़ें ना इन्हीं गाड़ियों की गई है। अच्छा, ये देखो ये खराब हो रखे हैं, चिप है ये ठीक है, सारी बहुत सारी आ रही जी। भैया देखो दूसरी सिटी में भी काम करते हैं, कि घर बैठे ही, और बोलते हैं बस थैंक यू से काम चला लेता हूँ भैया मैं। थैंक यू से काम चल रहा है। हमारा काम हमारे लिए थैंक यू बहुत बड़ा है। है ना, ये देखो जले हुए हैं। हाँ चला मैं तो पूरा ऐसी और भी है। दो तीन दिन आई तो ये सारे आपके पास आए हुएंगे हैं। हाँ ये सब ठीक होने। अच्छा बता दो ये है क्या? ये ECM है, ये सब ठीक, ECM है। सब ठीक होने है। इस क्या काम कर क्या करता है ये? ये है ना, ये पूरी गाड़ी को स्टार्ट यही करता है, और लाइट है, फाइट है, सब इसी से होती है। तो यही जो है कहीं नहीं मिलता इंडिया में, ये नहीं मिलता, इसको हम ठीक करते हैं। इसको आप ठीक- ये सिंगापुर। अच्छा, सिंगापुर वहीं से इम्पोर्ट होता है ये। चलिए जी, चलो निकला जाए। और कोई पानी खाली, ठंडा पानी जी नहीं, बस धन्यवाद। बस आप इसको स्टार्ट कर दो और चलने लायक बना दो। ये तो लॉक वॉक नहीं है, लॉक वॉक में थोड़ा सा टाइम लगेगा। ठीक है भैया जी, चलो भैया जी यहाँ से रवानगी करते हैं, अभी चले। ओके भैया जी, बाय बाय। चलो जी चले भाई। छोड़ के चलो हाँ। ये ठीक हो जाएगा। बस बस अच्छा, इस साइड से, इस साइड से। नहीं, वो सनराइज पड़ रहा है। अच्छा
रेड फोर्ट।